वीडियो बनाने का सिर्फ मोटिव इतना है कि आप लोग वीडियो को देखते हैं, और जैसे कि आप लोग देख सकते हैं क्योंकि आपकी आँखें हैं, तो फ़िलहाल में आप लोग वीडियो देख सकते हैं। और छत पे मैं बैठा हूँ, धूप बहुत ज़्यादा है यार यहाँ पे, है ना। आपके पास भी धूप बहुत ज़्यादा होगा, वैसे नहीं होगा क्योंकि आप भी इंडिया से ही हो, इंडिया से बाहर होगे तो भी धूप होगा, ठीक है। तो आप लोग कहाँ से अभी देख रहे हो वीडियो मेरा, एक बार कमेंट ज़रूर करना। और यहाँ पे क्या है ना कि मैंने ब्लॉग चालू किया था बाइक का, देख सकते हो एक्सीडेंट कल हो गया, पैर में भी चोट आया है बहुत सारा। और जिससे लोगों का कमेंट आ रहा है कि तू जब बाइक चला नहीं पाता एक्सीडेंट कर देता है फिर क्यों ब्लॉग बना रहे हैं। तो ये डीमोटिवेट करने वाले लोगों को जवाब मैं दूँ या फिर आप ही दोगे? और जवाब आप कैसे देख सकते हो, एक ही तरीका है, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और अच्छा अच्छा कमेंट कर दो, इतना ही तो चाहिए, उनका जवाब मिल जाएगा।